अरे पता है क्या और भी कूल हो गया है? गूगल पिक्सल 8 प्रो सुपर एक्चुअल डिस्प्ले 6.7 इंच का प्योर मैजिक स्मूथ एस 120 एड्स रिफ्रेश रेट HDR 10++ के साथ एक क्रैश रेजिस्टेंट ग्लास। इसके गूगल टेंसर G3 से चलता है, मतलब परफॉर्मेंस का बाप। बेस थोड़ा हीट मैनेज करना पड़ेगा। 24++ घंटे की बैटरी लाइफ इन नॉर्मल यूज। पिक्सार की मूवीज की मैराथन के लिए परफेक्ट। और कैमरा 25 MP मतलब फोटोग्राफी का किंग। IP68 डस्ट और वाटर रेजिस्टेंट डिजाइन में पैक्ड। गूगल पिक्सल 8 प्रो आपका अल्टीमेट टेक बडी। लाइक केयर शेयर केयर।